तुम मांगो ही मत। एक बार ये भी तो प्रयोग करके देखो कि तुम चाहो और दो, मगर मांगो मत। नेकी कर और कुएं में डाल। पीछे लौट के ही मत देखो, धन्यवाद की भी प्रतीक्षा मत करो, और तुम पाओगे कितने लोग तुम्हारे निकट आते, कितने लोग तुम्हारे प्रेम के लिए आतुर, कितने लोग तुम्हारे पास बैठना चाहते, कितने लोग तुम्हारी मौजूदगी से अनुग्रहित हैं, मगर अभी तुम्हारी मौजूदगी बड़ी जहर भरी है। अभी जब भी तुम हाथ फैलाते हो दूसरे डरने लगते, क्योंकि तुम्हारे हाथ में उन्हें फांसी का फंदा दिखाई पड़ता।